सबसे पहले ये टैलेंटेड लड़की अपने फोन के सामने फ्रूटी वाला केन को खड़ी करके थोड़ी दूर जाकर कुछ ऐसे करती है। तो देखो, ये देखने में ऐसा लग रहा है जैसे मानो ये लड़की फ्रूटी वाला केन के अंदर झांक रही है। और फिर ये टैलेंटेड दोनों लड़की भी अपने फोन से 25 मीटर दूर जाकर कुछ इस तरह से करती है। तो देखो, ये देखने में ऐसा लग रहा है जैसे मानो ये लड़की पूरे विश्व का सबसे बड़ी लड़की है। मतलब गजब यार। और फिर ये दोनों टैलेंटेड लड़का भी अपने फोन के सामने 2 कटे हुए तरबूजे को रखकर थोड़ी दूर जाकर कुछ इस तरह से करने लगते हैं, जिसका लास्ट वाला रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले सुंदर सुंदर लड़की को तो आप सभी लोग भर भर के लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं कि एक पिता आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं। तो आज उनके लिए कौन कौन वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करता है और ये इमोजी कमेंट करता है। लास्ट में ये दोनों लड़के दूर जाकर कुछ ऐसे करते हैं जैसे मानो ये दोनों लड़के तरबूजे के ड्रेस पहने हैं। मतलब गजब दोस्तों।